सभी, आज हम सीखेंगे बर्ड्स नेम। बोलो मेरे साथ, बर्ड्स नेम। चलो जल्दी जल्दी बर्ड्स नेम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है क्रो, CROW, क्रो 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 क्रो। जो इस तरह से बोलता है, बोलो मेरे साथ, क्रो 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 क्रो। Pigeon, PIGEON, pigeon। बोलो मेरे साथ, pigeon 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 pigeon। जो इस तरह से बोलता है, बोलो मेरे साथ, pigeon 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 pigeon। Next is duck, DUCK, duck। बोल मेरे साथ, duck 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 duck। quack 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 quack। जो इस तरह से बोलती है, बोल मेरे साथ, duck। Next is parrot, PARROT, parrot। cute cute parrot। बोल मेरे साथ, parrot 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 parrot। जो इस तरह से आवाज करता है, बोलो मेरे साथ, parrot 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 parrot। And next is peacock, PEACOCK, peacock। peacock means मोर, जो देखने में बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल होता है, बिल्कुल सुंदर सुंदर, और बहुत ही अच्छा डांस भी करता है। चलो बोलो मेरे साथ, पीकॉक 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 पीकॉक। जो इस तरह से आवाज करता है, बोलो मेरे साथ, पीकॉक। नेक्स्ट इज स्पैरो, SPARROW, sparrow। बोल मेरे साथ, sparrow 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 sparrow। जो इस तरह से आवाज करती है, बोल मेरे साथ, sparrow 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 sparrow। Yes। Next is hen, HEN, hen। बोल मेरे साथ, hen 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 hen। Yes। जो इस तरह की आवाज करती है, बोलो मेरे साथ, hen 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 hen। Yes। Great। Next is ostrich, OSTRICH, ostrich। बोलो मेरे साथ, ostrich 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 ostrich। जिसकी गर्दन बहुत ही लंबी होती है और ये बहुत ज्यादा स्पीड में दौड़ता है। बोलो मेरे साथ, ostrich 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 ostrich। बोलो मेरे साथ, ostrich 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 ostrich। Next is owl, OWL, owl। बोलो मेरे साथ, owl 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 owl। बोलो मेरे साथ, owl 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 owl। जो रात को जागता है, पता है आपको, जो रात को जागता है, इसको हम बोलते हैं owl। बोलो मेरे साथ, owl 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 owl। Yes, great, you are great। Next is hornbill, HORNBILL, hornbill। बोलो मेरे साथ, hornbill। बोलो बोलो बोलो, hornbill hornbill hornbill। बोलो मेरे साथ, hornbill hornbill hornbill।
हॉर्नबिल, बोलो मेरे साथ, हॉर्नबिल। ऐसे ही मस्ती के साथ पढ़ने के लिए सब्सक्राइब करें टुगु टीवी और अपनी स्टडी पे पूरा ध्यान दीजिए और ऐसे ही मस्ती के साथ पढ़ते रहिए। अभी के लिए बाय बाय।